हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ अलग हट के। क्या आप जानते हैं जो भी आज तक आपने आपकी मूवीज़ में देखा था, जो भी एक्सप्लोजन्स आपने देखे थे आज तक स्पेस मूवीज़ में, वो सारे अनरियल होते हैं एंड देयर इज़ नो लॉजिक बिहाइंड दीज एक्सप्लोजन। जो एक्सप्लोजन्स आप स्पेस मूवीज़ में देखते हैं वो सारे अनरियल इसलिए होते हैं क्योंकि वहाँ पे आप एक बहुत ही बड़ा ब्लास्ट देखते हैं। सपोज करिए कोई स्पेसशिप आपस में टकराते हैं या फिर कोई भी दो प्लैनेट्स आपस में टकराते हैं तो एक एक्सप्लोजन्स में बहुत ही ज़्यादा आग निकलती है। लेकिन क्या आप जानते हैं रियलिटी में ऐसा कभी पॉसिबल नहीं है, बिकॉज देयर इज़ नो ऑक्सीजन इन द स्पेस। क्योंकि ये हर कोई जानता है स्पेस में ऑक्सीजन नहीं है, और अगर वहाँ पे ऑक्सीजन नहीं है तो देयर इज़ नो चांस ऑफ फायर एंड ऑल्सो बिकॉज ऑफ वैक्यूम देयर विल बी नो शॉक वेव्स एज वेल। वहाँ पे आपको कोई भी शॉक नहीं फील होगा। अगर आप पास में खड़े हैं एक्सप्लोजन के और आप एक्सप्लोजन आपके बिल्कुल जस्ट बराबर में हो रहा है तो भी आपको कोई शॉक फील नहीं होगा, कोई वाइब्रेशन फील नहीं होगा, कोई नॉइस नहीं आएगी, कोई भी लाइक नथिंग, नो फायर और नथिंग। लेकिन हाँ, अगर आपके स्पेसशिप में ब्लास्ट होता है तो एक बहुत ही माइन्यूट सा ब्लास्ट होगा जो कि इट विल बी अराउंड मिली सेकेंड्स, लाइक कि आपकी पलक झपकी और एक्सप्लोजन खत्म। सो वट एवर यू हैव बीन वॉचिंग इन द मूवीज इज लाइक वेरी अनरियल। आई डोंट बिलीव ऑन सच थिंग्स। उन सारी अनरियल चीज़ों से हटके मैं आपको एक रियल चीज़ बता देता हूँ, दैट इज़ यू नो व्हाट, स्पेस में सिर्फ 10 सेंटीमीटर बड़ा स्पेस जंक आपके शिप को पूरी तरह से तबाह कर सकता है। इट विल टर्न द एंटायर स्पेस शिप इनटू द पीसेस लाइक। और मैं चाहता हूँ आपका मोबाइल से पहले आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें एंड प्लीज़ स्टे कनेक्टेड विद अस। हैव अ गुड टाइम एंड बाय बाय।